मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाजू में बेल आइकन है, उसको भी प्लीज़ प्रेस करें ताकि सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाए। हेलो एंड वेलकम टू आमी क्रेज़ लड़का। मेरा नाम है अमृता। तो आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं चॉकलेट मग केक की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान है बनाने में। बस 1 मिनट में आपका चॉकलेट मग केक बनके बिल्कुल तैयार हो जाएगा और बहुत ही सिंपल स्टेप्स में आपको बताऊंगी कैसे बनाते हैं बहुत ही डिलीशियस केक। तो इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें। मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ, जो भी मॉडर्न होम अप्लायंसेस के रिव्यूज़ में इस चैनल पर आपके साथ में शेयर करती हूँ, उनके बेस्ट बाइंग लिंक्स मैं हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, ताकि आपको ज़्यादा ढूंढना ना पड़े। आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हो और प्रोडक्ट अच्छा लगे तो उसको बाय भी कर सकते हैं बढ़िया डिस्काउंट्स में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं चॉकलेट मग केक की रेसिपी, वो भी माइक्रोवेव ओवन में। उसके लिए यहाँ पे इस चम्मच से हमने मेजर किया है और 3 बड़े चम्मच यहाँ पे मैदा लिया है। पीसी हुई चीनी लगने वाली है हमें 4 बड़े चम्मच। 1 बड़ा चम्मच हमें कोको पाउडर लगने वाला है। 2 से 3 ड्रॉप हमें सिर्फ वनीला एसेंस लगने वाला है। बेकिंग पाउडर लगेगा हमें 1/4 चम्मच। बेकिंग सोडा 1 चुटकी। 2 बड़े चम्मच हमें यहाँ पे तेल लगने वाला है और रूम टेम्परेचर वाला मिल्क लगेगा हमें 2 बड़े चम्मच। और अब चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। अब हमें क्या करना है, एक चाय का कप लेना है, नॉर्मल चाय का कप, ज़्यादा बड़ा नहीं। उसमें सारे इंग्रेडिएंट्स हम मिला लेंगे। मैदा डाल दिया, पिसी हुई चीनी, कोको पाउडर, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, वनीला एसेंस 2 से 3 ड्रॉप बस, खाने का तेल और यहाँ पे 1 चम्मच दूध डालेंगे और बाकी का 1 चम्मच हम बाद में डालेंगे। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। बेटर रिज़ल्ट के लिए इनका बहुत अच्छे से मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम यहाँ पे अच्छे से मिला लेंगे, बिल्कुल भी लम्प्स नहीं रहने चाहिए बीच में। तो जैसे अच्छे से मिला के हो गया, उसके बाद हम फिर से दोबारा जो बचा हुआ 1 चम्मच है वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे उसको। तो देखिए परफेक्ट कंसिस्टेंसी जो है यहाँ पे तैयार हो गई है। अब इसे क्या करना है, माइक्रोवेव कर देना है बस 1 मिनट के लिए। बस 1 मिनट में आपका मग केक बिल्कुल तैयार हो जाएगा बनके। तो यहाँ पे टाइमर सेट कर दिया है 1 मिनट के लिए। 1 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि परफेक्ट चॉकलेट मग केक बिल्कुल तैयार हो गया, एकदम जालीदार, और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो मैं अब इसको आपको कट करके बताऊंगी। और बहुत ही स्पॉन्जी बना है केक, ट्रस्ट मी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है ये, दिखने में भी और खाने में तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो मैं आपको इसको मैं कट करके बताती हूँ कि कितना स्पॉन्जी और कितना सॉफ्ट बना है। और इसकी जाली आप देख सकते हैं, वाव, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। बहुत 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 सुपर टेम्पटिंग जो है ये केक बना है दोस्तों। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आने वाला है। स्पेशली आपके बच्चों को होममेड केक मिलेगा और वो भी बस 1 मिनट में। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हेल्दी खाओ, स्वस्थ रहो।